टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट। नंबर 1, मनुष्य केवल एक ऐसा जीव है जो अपनी पीठ के बल सो सकता है। नंबर 2, हंस अपनी टांगों को पीछे की ओर मोड़ सकते हैं। नंबर 3, एक मुर्गे की सबसे लंबी उड़ान अब तक 13 सेकंड दर्ज की गई है। नंबर 4, केवल स्ट्रॉबेरी और काजू ही ऐसे फल हैं जिनके बीज अंदर नहीं बल्कि बाहर होते हैं। नंबर 5, झींगे का खून नीला होता है क्योंकि उनमें हीमोसाइनिन नामक एक तांबा आधारित प्रोटीन होता है जो ऑक्सीजन के संपर्क में आने से नीला रंग देता है।